गाइस ऐसा कुछ कनेक्शन किया है मैंने। कार से थोड़ा करंट ले रहा हूँ उसमें, क्योंकि इसकी बैटरी आई थिंक वीक हो गई है, नहीं ले पा रही है सेल्फ बिल्कुल भी। तो कार की बैटरी से इसको मैं ट्राई कर रहा हूँ। जब मैं पेट्रोल डाल देता हूँ पहले इसके अंदर। मेरी प्यासी कितने टाइम से प्यासी है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अ यूट्यूब चैनल फिटनेस एंड ट्रैवल। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे नए फ्रेश व्लॉग में। सो दोस्तों, फाइनली वो दिन आ गया जिस दिन मुझे थोड़ी सी शर्म आ गई अपनी डोमिनार 400 को देख के। इसका क्या हाल कर दिया है मैंने। तो मैंने आज सोचा है कि इसको ठीक कराते हैं। सबसे पहले ठीक कराने से पहले इसको हम स्टार्ट करते हैं। ठीक तो ये है ऑलरेडी, इंजन इसका परफेक्ट कंडीशन में है, बस बहुत टाइम से चला नहीं है। एटलीस्ट मेरे ख्याल से 4 महीने तो हो गए इसको मैंने स्टार्ट नहीं किया, जब से जुपिटर आई है। उसके कुछ दिन के बाद तक मैंने इसको यूज़ किया था, 20-25 किलोमीटर चलाया होगा, तब से ये खड़ी है। और देखो कितनी गंदी हो गई। यहाँ पे तो इवन मकड़ी के जाले वगैरह सब लग चुके हैं। देखो कितनी गंदी कंडीशन है। तो पहले मैं इसके लिए पेट्रोल लेके आ गया था। पेट्रोल भी मैंने इसके लिए अच्छा वाला लिया है आज। पहले इसके लिए ये पेट्रोल ले लिया था, XP95। पहले इसमें पेट्रोल डालते हैं, और मुझे होप बहुत कम है कि ये स्टार्ट होगी। बैटरी तो डेड हो गई होगी, बट फिर भी ट्राई करते हैं। नहीं होती तो फिर इसको धक्का स्टार्ट करना पड़ेगा आज। मोमेंट ऑफ ट्रुथ। क्या लगता है गाइस, लाइट आएगी कि नहीं आएगी? ओ शिट मैन, बिल्कुल डेड। यहाँ पे भी लाइट नहीं आ रही, यहाँ पे भी लाइट नहीं आ रही। हो गया हूँ नहीं है। अरे यार, ये तो बड़ा पंगे वाला काम हो गया। मेरे को उसको थोड़ा बहुत चलाते रहना चाहिए था, एटलीस्ट इसकी बैटरी चार्ज होती। अब इसको धक्का लगा के स्टार्ट करना बहुत मुश्किल है। पहले भी मैंने एक बार ट्राई किया था, मुझसे नहीं हुई थी। अब इसको स्कूटी से पैर लगाना पड़ेगा, फिर इसको धक्का स्टार्ट करना पड़ेगा। तो चलो पहले इसके अंदर पेट्रोल डाल लेते हैं, क्योंकि मुझे याद है इसके अंदर पेट्रोल भी बहुत कम था जब इसको मैंने लास्ट चलाया था। गाइस इसका तो ये भी नहीं खुल रहा है यार। शिट यार, तो काम ही बढ़ गया अगर ये नहीं खुला। क्या करूँ अब? ट्राई करता हूँ, खुल जाएगा शायद, होप सो। तो बिल्कुल चाबी एकदम ना लॉक हो गया, देखो खुल ही नहीं रहा ये। गाइस ये नहीं खुल रहा। अब मैं फिर ये बजाज का ही मेरे पास ल्यूब पड़ा था, इसमें ल्यूब डाल के देखते हैं कि शायद खुल जाए। थोड़ा सा चाबी पे लगाता हूँ, ये थोड़ा सा अंदर जाए तो मे भी काम कर जाए, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी यार। स्टार्ट हो भी गई तो पेट्रोल नहीं होगा, कितना ही लंबा चला लूँगा मैं। थोड़ा चल इसको चाबी पे लगाते हैं। अभी थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, शूट करने के लिए भी मैं ही अकेला हूँ ना। देखते हैं शायद खुल जाए यार, तो बड़ा पंगा हो जाएगा। जा बेटा जा, अंदर जा। अब जा रहा है अंदर। चलो गाइस मैं ट्राई करता हूँ, खुलता है तो अपडेट देता हूँ मैं आपको। मीनवाइल वो ल्यूब अंदर जा रहा है धीरे धीरे, तो जब तक मैं थोड़ा सा कपड़ा मार लूँ, एटलीस्ट बैठने लायक तो हो जाए यार ये देखो कितना बुरा हाल यार। ऐसे नहीं करना चाहिए था मुझे यार। अब मुझे ना रिग्रेट हो रहा है बहुत ज़्यादा। सर्विस सेंटर वाले भी क्या बोलेंगे। पहले तो रेगुलर जब चलाता था तो टाइम टू टाइम पे सर्विस सब कुछ, और अब क्या हाल हो गया यार। फाइनली ये खुल गया है, बहुत मुश्किल से खुला है, अब बंद नहीं हो रहा। लेकिन मैं पेट्रोल डाल देता हूँ पहले इसके अंदर। मेरी प्यासी कितने टाइम से प्यासी है। अभी 1 लीटर पेट्रोल डाल रहे हैं, पहले स्टार्ट हो जाए फिर फुल कराऊंगा देखो। सो दोस्तों, मैं इसको घर से बाहर ले आया हूँ। अब प्रॉपर लाइट पे देखो उसकी कितनी बुरी हालत है। चेन सेट देखो कितना गंदा हो रखा है। यहाँ पे सारे जाले हो रखे हैं, स्पाइडर वेब। ये देखो यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल लीकेज भी है। कूलेंट चेक करें, कूलेंट है कि कम तो नहीं हुआ। नहीं, कूलेंट तो पूरा है। बाकी बहुत गंदी हो रखी है बारिशों से। ऐसी खड़ी कर दी मैंने, बारिशों के बाद ना वॉश कराया ना इसको ढका, ऐसे ही खड़ा कर दिया इसको मैंने। और अब मैं किसी को ढूंढ रहा हूँ, कोई हेल्प कर दे जो उसको धक्का लगा के मेरे स्टार्ट कर सके। और उसका ये वाला शॉकर भी लीक है, और सबसे बड़ी बात है मिसिंग भी कर रही थी बंद, मतलब जब मैंने इसको रखा तो। अब यार ये क्या सीन है, ये क्या है यहाँ पे? ये देखो यार, कीड़े मकोड़ों ने अपना घर बना रखा है। अब यही क्या सीन है यार, इसको कैसे हटाऊं? ये क्या है ये अजीब सा? PSI 0। शुक्र है मेरे पास पंप है, नहीं तो और मुसीबत हो जाती। और टायर में देखो आगे कट भी लग गए, देखो वो देखो, वहाँ पे आपको दिख रहा होगा देखो।
देखो अभी थोड़ा सा कपड़ा मारा है, कितनी प्यारी लग रही है मेरी डोमिनार 400, मेरी लाल परी और मेरी काली परी। जल्दी से स्टार्ट हो जाए यार। और बाकी अभी का सीन यही है कि मैं वेट कर रहा हूँ कि कोई मिल जाए हेल्प के लिए जिससे मैं स्टार्ट कर सकूँ, क्योंकि ये अकेले के बस की बात नहीं है। पहले भी एक बार इसकी बैटरी डेड हो गई थी, वीक हो गई थी, तो ये सेल्फ नहीं ले रही थी। तो प्रेरणा और मैंने बहुत कोशिश की थी इसको स्टार्ट करने की, बट ये स्टार्ट नहीं हुई थी। तो अभी इसको स्कूटी से पैर लगा के पुश करके ही स्टार्ट करना पड़ेगा, या फिर मुझे 2 जने और चाहिए होंगे। एक बाइक पे बैठेगा और 2 जने पूरी ताकत से इसको पुश करेंगे। जब ये मतलब 15-16 की स्पीड पे आ जाएगी तब जाके शायद ये स्टार्ट हो सकती है, नहीं तो फिर कोई ऑप्शन नहीं बचेगा। तो बैटरी निकाल के चार्जिंग के लिए देनी पड़ेगी कहीं बाहर, और फिर इसको आके फिर तो ईजिली स्टार्ट हो जानी चाहिए फिर तो। नहीं चली। सो दोस्तों, हमारा धक्का स्टार्ट तो बिल्कुल फेल हो गया। बहुत कोशिश कर ली, बहुत ज़ोर लगा लिया, थक भी गए, सांस भी फूल गई, लेकिन बाइक स्टार्ट नहीं हुई। तो अब ऐसा करते हैं, या तो बाइक की बैटरी को कहीं बाहर चार्जिंग पे देते हैं, नहीं तो मैं सोच रहा हूँ एक बार बाहर जाने से पहले अपनी जुपिटर की बैटरी से इस पर ट्राई करके देखते हैं। किस्मत अच्छी हुई तो चार्ज हो जाएगी, और बाकी मुझे बिल्कुल वेट नहीं हो रहा, मेरा मन कर रहा है बस बाइक जल्दी से स्टार्ट हो जाए और मैं 1-2 राउंड मार लूँ बाइक पे जल्दी से। गाइस, बैटरी चार्ज करा के मैं लेके आ गया हूँ। अब इसको स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं, होपफुली अब स्टार्ट हो जानी चाहिए। चलो गाइस, देखते हैं लाइट आती है कि नहीं। लाइट तो आ गई, पेट्रोल भी दिखा रही है। क्या लगता है स्टार्ट होगी? ये क्या हुआ? अब आई फ्यूल इंजेक्शन के पास। भाई क्या हो गया इसको? गाइस, ऐसा कुछ कनेक्शन किया है मैंने, कार से थोड़ा करंट ले रहा हूँ उसमें, क्योंकि इसकी बैटरी आई थिंक वीक हो गई है, नहीं ले पा रही है सेल्फ बिल्कुल भी। तो कार की बैटरी से इसको मैं ट्राई कर रहा हूँ, जब स्टार्ट हो जाती है तब आपसे मिलता हूँ। लेट मी कॉन्सेंट्रेट। और सच में बहुत दिमाग ख़राब हो रहा है, इतना तामझाम करना पड़ रहा है। फाइनली मेरी डोमिनार स्टार्ट हो गई। कार की बैटरी से एकदम दिया सेल्फ, और एक बारी में स्टार्ट हो गई, एक सेल्फ में स्टार्ट हो गई। बैटरी का ये प्रॉब्लम था, मुझे टेंशन हो गई थी कोई और प्रॉब्लम ना हो। चलो उसकी सीट वीट निकालते हैं, वायर निकालते हैं और उसको एक स्पिन पे लेके चलते हैं। मज़ा आ गया। गाइस, रास्ते में बाइक बंद हो गई, अब दोबारा स्टार्ट नहीं हो रही। बैटरी का इशू है, इसकी बैटरी लानी पड़ेगी नहीं। कोशिश करते हैं, कभी करी भी नहीं है ऐसे बाइक पर जा। तेज होगी, ब्रेकर पार हो जाता है। खराब होती है, खराब हुई है। चलो गाइस, सुबह सुबह बाइक खोल दी है। मैं एमरॉन की न्यू बैटरी फाइनली लेके आ गया हूँ, तो मैंने खुद इंस्टॉल कर दी है। अब देखते हैं बाइक स्टार्ट होती है कि नहीं। एक सेल्फ में स्टार्ट। चलो ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्व। बाकी इसमें काफ़ी सारा काम कराना है, जो मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताता हूँ। फाइनली इतने टाइम बाद मेरी बाइक वॉश हो रही है, और वॉश होने के बाद देखना कितनी मस्त चमक जाएगी। दोस्तों, डोमिनार देखो वॉश होके कितनी सुंदर लग रही है, और सामने से आ गई प्रेरणा, एंड शी विल बी वेरी हैप्पी। डोमिनार को चलते हुए देखते हुए, स्टार्ट होते हुए बहुत खुश होगी। तो आ गई ऑफिस से, बहुत लेट हो गया। अरे अरे अरे, जाओ, डोमिनार स्टार्ट होगी, घूम के आओ। ये इसकी सफ़ेद परी, ये काली परी, और वो खड़ी हमारी अंधेरे में लाल परी। मैं इसको देख लेता हूँ, जाओ मस्त घूम के आओ, एक राउंड मार के आओ, मज़ा आ जाएगा चला के। बस थोड़ी सी मिसिंग कर रही है, और पीछे वाली ब्रेक बिल्कुल डेड है, तो आगे वाले से ऑपरेट करना पड़ेगा तुम्हें। ये हेडलाइट कितनी तेज लग रही है इसकी, एवेंजर की तो खत्म सिंह है इसके आगे। ब्रेक ध्यान से, हाँ बस। सो गाइज, अब मेरे पास ना 2 ऑप्शन है, या तो मैं डोमिनार को ठीक करा के प्रेरणा को दे दूं, क्योंकि मेरे पास तो बिल्कुल भी टाइम नहीं है इसको चलाने का, और या तो फिर मैं इसको बेच दूं। अब मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा कि मैं इसको बेचूं कि रखूं, क्योंकि प्रेरणा को भी आगे जाके
अपग्रेड करना होगा तो अपग्रेड के लिए उसकी प्रैक्टिस के लिए ठीक है, क्योंकि वो क्रूजर बाइक तो डेफिनेटली नहीं लेने वाली। तो उसके लिए, चलाने के लिए, सीखने के लिए बहुत अच्छी बाइक है डोमिनार। बिल्कुल इंजन वगैरह में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि मुझे क्या करना चाहिए, कि इसमें थोड़े बहुत पैसे लगा के इसे 4-5-6 महीने तक और यूज़ करते हैं, फिर इसको बेच देते हैं। क्योंकि देखो आगे जाके तो इसको बेचना ही है, थोड़ी पुरानी भी हो गई है, 2018 मॉडल है। और प्रेरणा को अपग्रेड करना है। प्रेरणा का जो डेली कम्यूटिंग है सब कुछ एवेंजर पे है, वो भी ऑलमोस्ट आने वाले 5-6 महीने में 50,000 किलोमीटर हो जाएगी। तो उसको भी अब रेस्ट देते हैं, क्योंकि उसका भी टाइम हो गया है। तो लेट्स सी क्या करना है, मुझे कुछ नहीं पता, कन्फ्यूजन है बहुत ज़्यादा। तो अभी तो मैं सोच रहा हूँ कि कुछ टाइम के लिए प्रेरणा को बोल देता हूँ, 2-4-5 महीने चलाओ इसको, क्योंकि अभी थोड़े बहुत पैसे भी मतलब ठीक ठाक, अभी 15,000-20,000 तक उसमें शायद लग जाएगा, क्योंकि उसमें टायर भी चेंज होने हैं। तो इतना पैसा लगा के उसको एकदम से बेचना, थोड़ा यहाँ पे दर्द होगा कि 20,000 रुपये लगाए या 15,000 रुपये लगाए, उसको एकदम से बेचना तो ठीक नहीं है। बट करते यही हैं हम कि इसको ठीक कराते हैं, प्रेरणा यूज़ कर लेगी, हमारे दोनों काम साथ में हो जाएंगे, और सीख भी जाएगी। फिर जब अपग्रेड करना होगा तो तब हम बेच देंगे। देखो गाइस, धुल के कितनी मस्त लग रही है। तो चलो, अभी इसमें बहुत सारे काम कराने हैं। इसका शॉकर लीक है, ये थोड़ी सी मिसिंग कर रही है, इंजन ऑयल लेवल चेक कराना है, और बाकी इसके टायर चेंज कराने हैं। तो उस वीडियो को देखेंगे हम सेकंड पार्ट में, क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो गया है। इसको पूरा एकदम न्यू में ट्रांसफॉर्म करेंगे। तो बने रहिए, स्टे ट्यून्ड।